क्या आप जानते हैं कि आपकी वॉशिंग मशीन के अंदर क्या होता है? आइए इस आसान और मज़ेदार तरीके को समझते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले आप अपने गंदे कपड़े और डिटर्जेंट डालते हैं मशीन के अंदर और यहीं से मैजिक शुरू होता है। मशीन ना अपने अंदर पानी को खींचती है और डिटर्जेंट के साथ मिलकर एक झागदार घोल तैयार करती है। अब आता है दोस्तों ड्रम का काम। यह घूमकर कपड़ों को घोल में रगड़ता है और यह रगड़ कपड़ों की गंदगी और दाग धब्बों को हटाती है। दोस्तों धुलाई के बाद ना गंदा पानी बाहर निकाल दिया जाता है और साफ पानी से कपड़ों को रिंस किया जाता है। अब दोस्तों बारी आती है स्पिनिंग की। ड्रम बहुत तेजी से घूमता है ताकि कपड़ों से ज्यादातर पानी निकल जाए। बस आपके कपड़े हो गए हैं एकदम साफ और तैयार। वॉशिंग मशीन आपकी मेहनत को आसान बनाती है। दोस्तों वॉशिंग मशीन को सही तरीके से इस्तेमाल करें और इसे लंबे समय तक टिकाऊ बनाए रखें।